الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا صفوة الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم وقد صدقت أنت يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي ويا سيدنا يا سيدنا يا سيدنا يا حبيبنا يا طبيبنا يا حبيب المصطفى المجتبى صلى الله عليه وآله وسلم لايك صدى احترام علماء الكرام أرباب علم وسيرة میرے دوستو بھائیو بزرگو تمام عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آج کی اس بزم کا اہتمام کرنے والے میرے محبوب ساتھی ہمارے دوست جو گڑھوں والا سے برطانیہ میں تحریک کارکنان سے مسلسل رابطے میں رہے اللہ جل وعلا آپ کی ان حسین کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور اس بزم کے انعقاد کی برکت سے کونین کے والی صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پیار عطا فرمائے اس بزم کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. قرآن کریم کی جس آیہ مبارکہ کو سرنامہ سخن کی حیثیت سے تلاوت کرنے کا شرف حاصل ہوا اس میں اللہ جل وعلا ایک قسم ارشاد فرما رہا ہے والعصر العصر کی قسم. مفسرین کرام کے مختلف اقوال ہیں. مولا علی کرم اللہ وجل کریم نے سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خوارج کے حوالے سے فرمایا تھا آیات قرآنیہ کے مختلف مفاہیم و مضامین کے متعلق کہ ان القرآن حمال الاوجہ القرآن ذو وجوہ وحجۃ بجميع الاوجه. قرآن کریم کے مختلف معنی متعدد آیات بینات کے معنی ہوتے ہیں. التنصیص لا يدل على التخصیص. اگر کسی ایک معنی کو کوئی مفسر بیان کرے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ فقط ایک ہی معنی ہے, متعدد معنی اور ہر معنی درست ہو سکتا. ہاں یہ ہے کہ کسی اصول کے خلاف نہ ہو, کسی مجمل قول کے خلاف نہ ہو, دین اسلام کے اصولوں کے خلاف نہ ہو. تو جب ہم کسی ایک خاص مفسر کے قول کو مد نظر رکھتے ہوئے قرآن کریم کی تفسیر کو بیان کرتے ہیں تو کسی ذہن میں یہ خیال نہیں آنا چاہیے کہ فقط اسی قول کو کیوں بیان کیا جا رہا ہے, کیونکہ تنصیص لا یدل علی التخصیص. کسی ایک قول کو بیان کر دینا اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہی معنی فقط مراد ہے, مختلف معنی مراد ہو سکتے ہیں. العصر کے حوالے سے مفسرین کے مختلف اقوال ہیں. ایک قول یہ ہے کہ اللہ جل وعلا مطلقاً وقت کی قسم یاد فرما رہا ہے, زمانے کی قسم, وقت کی قسم. کہ انسان خسارے میں ہے, اللہ جل وعلا جب وقت کی قسم یاد فرما رہا ہے. اور عام طور پر بھی جب ہم کسی کی قسم کھاتے ہیں تو جو مقسم بھی ہوتا ہے وہ مقسم علیہ کے لیے ثبوت بھی ہوتا ہے, دلیل بھی ہوتا ہے. یعنی اللہ جل وعلا جب قسم ارشاد فرما رہا ہے وقت کی قسم تو وقت جو ہے یہ مقسم بھی ہے, اور جس چیز کے متعلق قسم یاد فرما رہا ہے وہ مقسم علیہ ہے. تو وہ جو مقسم بھی ہے وہ مقسم علیہ کے لیے دلیل ہے, ثبوت ہے. یعنی آپ تمام تاریخ انسانی کے ہر زمانے کا مطالعہ کریں تو یہ بات روشن کی طرح واضح ہو جائے گی کہ انسان خسارے میں ہے.
नुकसान में है। माजी की बड़ी बड़ी मुख्तदर शख्सियात, अपने अपने अदवार की बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़, मुख्तलिफ अदवार के बड़े बड़े हुक्मरान जिन्हें अपनी कुव्वत, ताकत और अजमत और रिफत पर बड़ा नाज था, फिरौन, नमरूद, कारून, कौम नूह अलैहिस्सलाम, आले समूद, उन तमाम की बर्बादी और तबाही इस बात की दलील है कि इंसान खसारे में है, इंसान नुकसान में है। अल्लाह वक्त की कसम याद फरमा रहा है, वक्त की कसम, किस चीज़ के हवाले से कि इंसान खसारे में है, यानी वो वक्त खुद इस बात का गवाह है, सबूत है, दलील है कि कुरान करीम की इस सूरा की जो आने वाली बाकी आयात हैं, इल्लज़ीन आमनू वआमिलुस सालिहाती वतवासौ बिलहक़्क़ि वतवासौ बिस्सब्र, ये चार सिफात जिसमें न पाई जाती है, जो अपनी ज़िंदगी में इन चार सिफात का मुत्तसिफ न बने तो वो खसारे में है। जिसमें ये चार सिफात पाई जाती हैं, तो ईमान वाला है, अमल सालिह वाला है और हक की ताकीद करने वाला है, दीन की दावत देने वाला है, दीन का दाई है और सब्र वाला है, जिसमें ये चार सिफतें पाई जाती हैं, वही ज़िंदगी में हकीकी कामयाबी हासिल करता है। और माजी में जिसमें ये चार सिफतें नहीं पाई जाती थी, वो नुकसान में है, खसारे में है। तो इसकी दलील यही वक्त ही है, यानी ये ज़माना कितने बादशाह आते रहे, जाते रहे, लेकिन ये वक्त वहीं रहा, वक्त देखता रहा, वक्त गवाही देता रहा, ज़माना गवाही देता रहा, वक्त देख रहा है बड़े बड़े बादशाहों के उरूज को, जवाल को, वो आए आकर चले गए, वक्त मुसलसल देख रहा है। ये वक्त खुद सबूत है, दलील है कि इंसान खसारे में है अगर उसमें ये चार सिफतें नहीं पाई जाती। और अगर हम मज़ीद गौर करें तो ये बात मज़ीद वाज़ह होती है कि इंसान अगर खसारे में है, इंसान को मुसलसल किसी चीज़ का नुकसान हो रहा है, मकसम भी ही वक्त है। और अगर हम गौर करें वो कौन सी चीज़ है जो हमसे हमेशा मुसलसल बितवातुर ज़ाया हो रही है, हमारे हाथों से निकल रही है, वो कौन सी चीज़ है जो हमेशा ज़ाया हो रही है और हम उसको अपने हाथों से निकलता हुआ हर वक्त देख रहे हैं, वो क्या है? वक्त ही, वक्त रुकता नहीं है। हम सो रहे हैं, वक्त जारी है, चल रहा है, वक्त रुक नहीं रहा। हम जाग रहे हैं, वक्त जारी है, बोल रहे हैं, खामोश हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं, वक्त मुसलसल हमारे हाथों से निकल रहा है। तो अलासर मुकसम भी है, अल्लाह वक्त की कसम याद फरमा रहा है। और मुकसम भी कभी कभी मुकसम अलई के लिए सबूत होता है। मुकसम अलई क्या है? कि इंसान नुकसान में है, खसारे में है। किस हवाले से खसारे में है? इसकी दलील क्या है? मुकसम यही है कि देखो वक्त मुसलसल हाथों से निकल रहा है, वक्त के एतबार से खसारे में। वो वक्त ही है जो हमेशा ज़ाया हो रहा है अगर हम में ये चार सिफतें ना पाई जाती। और इसी तरह अगर इन आयात का रब देखें तो इसी सूरतुल असर से पहले सूरत तकासुर है, अल्हाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर। और फिर सूरत तकासुर का जो मरकज़ी मज़मून है वो तकासुर है, दौलत दुनिया की ख्वाहिश, ज़्यादा तलबी की ख्वाहिश, मज़ीद दुनिया मिले, मज़ीद दौलत मिले, तकासुर। और उसके फ़ौरन बाद सूरत असर है जिसका मरकज़ी मज़मून क्या है? इन्ना लिंसाना लफी खुसर, इंसान खसारे में है। यानी इन सूरतों का रब देखें तो ये बात वाज़े हो जाएगी, यानी जो तकासुर चाहेगा, ज़्यादा दुनिया का ख्वाहिशमंद होगा, दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत जितना ज़्यादा चाहेगा इतना ही ज़्यादा नुकसान में होगा। सूरत तकासुर और सूरत असर। और फिर देखें सूरत असर से पहले सूरत तकासुर है और सूरत असर के बाद सूरह हुमज़ा है। सूरत तकासुर में है कि जो ज़्यादा माल का ख्वाहिशमंद है
الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، يہاں تک کہ وہ قبر میں چلا گیا. کلا سوف تعلمون، کیسے کلا لو تعلمون، پھر ثم جی الهاكم التكاثر حتى زرتم المكابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألون يومئذ عن النعيم. جو تکاثر چاہتا ہے، بہت زیادہ دنیا کا خواہش مند ہے، مال چاہتا ہے، دولت کی کثرت چاہتا ہے، پھر وہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے، جہنم کا ایندھن بنتا ہے. یہ سورۃ التکاثر کا مفہوم ہے. اس کے بعد سورۃ العصر کے بعد، یعنی سورۃ العصر سے پہلے کیا تھا؟ تکاثر، تکاثر کا نتیجہ جہنم، اور سورۃ العصر کے بعد سورہ ہمزہ ہے، اور اس میں بھی وہی مفہوم ہے. ویل لکل ہمزۃ لمزہ، آگے الذی جمع مالا وعددہ، جو مال جمع کرتا رہتا ہے، مال جمع کرتا رہتا ہے، اور اس خیال سے کہ یہ مال میں جمع کرتا رہوں گا، دولت جمع کرتا رہوں گا، تو یہ دولت مجھے موت سے بچا دے گی، دائمی زندگی دے دے گی. تو جو یہ نظریہ رکھتا ہے، اس کا نتیجہ کیا ہے؟ پھر وہی ہے، جہنم کا ایندھن بنے گا، جہنم میں جائے گا. یعنی ایک بہت بڑے خسارے، بہت بڑے نقصان کا ذکر سورۃ العصر سے پہلے ہے، اور سورۃ العصر کے بعد پھر اسی نقصان کا ذکر ہے. یعنی جو دنیا کی دولت چاہتا ہے، تو اس کا نتیجہ کیا ہے؟ بہت بڑا نقصان، جہنم کا ایندھن بنے گا، جہنم میں جائے گا. سورۃ العصر سے پہلے والی صورت میں بھی وہی مفہوم ہے، سورۃ العصر کے بعد والی صورت میں بھی بالکل وہی مفہوم ہے. یہ ربط بین الآیات ہے، یہ صورتوں کا ربط ہے. اور پھر دیکھیں عین درمیان میں سورۃ العصر کا مرکزی نقطہ کیا ہے؟ ان الانسان لفی خسر، بالکل درمیان میں پھر اسی خسارے کا ذکر. یعنی سورۃ العصر سے پہلے بھی خسارے کا ذکر، سورۃ العصر کے بعد سورہ ہمزہ میں بھی اسی خسارے کا ذکر، اور پھر بالکل درمیان میں سورۃ العصر میں بھی اسی خسارے کا ذکر. اور پھر اس خسارے سے بچنے کے لیے جو ریمیڈی دی گئی ہے وہ کیا ہے؟ یہ چار نکات ہیں، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. جو یہ چار چیزیں اپنا لیتا ہے وہ پہلے والے خسارے سے بھی محفوظ رہے گا، بعد والے خسارے سے بھی محفوظ رہے گا، نجات حاصل کر لے گا. اور پھر دیکھیں سورۃ تکاثر کا اختتام کہاں ہوتا ہے؟ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. انسان کو اللہ جل وعلا کی نعمتوں کے حوالے سے آخرت میں سوال کیا جائے گا. تو سورۃ العصر سے پہلے جو آخری آیت سورۃ التکاثر کی ہے، اس میں نعمتوں کا ذکر ہے. اور سورۃ العصر کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ والعصر، سب سے بڑی نعمت جو اللہ جل وعلا نے عطا فرمائی وہ کیا ہے؟ وہ وقت ہے، کیونکہ ہر شخص وقت کا مالک ہے. یعنی اللہ جل وعلا نے سورۃ التکاثر کا اختتام کہاں کیا؟ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اللہ جل وعلا کی نعمتوں پر. اور سورۃ العصر کا آغاز کہاں سے ہوا؟ بہت بڑی نعمت پر. وہ نعمت کیا ہے؟ وہ وقت ہی ہے، کیونکہ ہر شخص وقت کا مالک ہے. ایک دن میں ہر شخص کو برابر وقت عطا کیا گیا، کسی کو کم دولت ملی، کسی کو زیادہ دولت ملی، لیکن ہر بندے کو ہر روز 1440 منٹ ملتے ہیں، 86,000 سیکنڈ ملتے ہیں، 24 گھنٹے ہر بندے کو ملتے ہیں. ہر بندے کے پاس وقت ہے، بس ہم نے وقت میں برکت تلاش کرنی ہے. کہ وقت میں برکت کیسے ملے؟ وقت ہر ایک کے پاس ہے، اور وقت کتنا ہے؟ ہر بندے کے پاس کتنا وقت ہے؟ اگر ہم مقارنہ کریں، موازنہ کریں، ایک تو یہ ہے کہ ہر نعمت کے متعلق سوال ہوگا، اور پھر والعصر سے آغاز کیا کہ یہ نعمت تو ہر ایک کے پاس ہے. ہر بندے کو اللہ جل وعلا نے یہ نعمت عطا فرمائی ہے، وہ وقت کی نعمت ہے. ہر بندہ وقت کا مالک ہے، ہر بندے کو اللہ جل وعلا نے وقت عطا فرمایا ہے. اور وقت عطا کتنا فرمایا ہے، کتنا وقت ہے؟ اچھا یہ وقت ہے بھی بہت مختصر، کیونکہ قیامت کے روز ایک دن 50,000 سال کا ہوگا اس دنیا کے دنوں کے مقابلے میں. اور WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی رپورٹ کے مطابق مردوں کی عمر پوری دنیا میں ایوریج لائف ایکسپیکٹنسی مردوں کی یہ 67 سال ہے، 67 ایئرز ہے، اور عورتوں کی 74 ایئرز ہے. پوری دنیا میں اگر آپ ایوریج لائف ایکسپیکٹنسی دیکھیں تو 67 ایئرز مردوں کی عمر ہوتی ہے عام طور پر، اور عورتوں کی 74 ایئرز. اور قیامت کے ایک دن کے ساتھ جب آپ مقارنہ کرتے ہیں، موازنہ کرتے ہیں، تو یہ دنیا کے 67 ایئرز
ये 118 सेकंड बनते हैं, यानी क़यामत के रोज़ एक दिन में जब लोग इस दुनिया की ज़िंदगी के मुतालिक सोचेंगे तो यूँ महसूस होगा कि मैंने सिर्फ 2 मिनट दुनिया में गुजारे, बल्कि 2 मिनटों से भी 2 सेकंड कम, 118 सेकंड। यानी अगर एक शख्स 67 ईयर्स की ज़िंदगी पाता है तो ये 67 ईयर्स की ज़िंदगी क़यामत के एक रोज़ उस एक दिन में यूँ लगेगी गोया कि उसने 2 मिनट दुनिया में गुजारे, 2 मिनट। लास्ट जब मैं जड़ावाला आया था यहाँ पर, तो शायद 2 मिनट के लिए मैं किसी पेट्रोल स्टेशन पर रुका होगा, मुमकिन है, लेकिन मुझे याद नहीं वो पेट्रोल स्टेशन कहाँ है। 2 मिनट लगते हैं, या कहीं चाय पी होगी किसी होटल में तो 5-10 मिनट लगते हैं, लेकिन मुझे याद नहीं रहता। पूरी दुनिया के हम सफ़र करते हैं, कहाँ याद रहता है किस होटल में रुके, किस सर्विस स्टेशन में रुके, किस पेट्रोल स्टेशन के मुतालिक जहाँ हमने 2 मिनट गुजारे। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ और हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो एक दूसरे को ख़त लिखे थे, उनका भी मरकज़ी मफहूम यही था कि क़यामत के रोज़ लोग इस दुनिया की ज़िंदगी को ही भूल जाएंगे, उन्हें याद ही नहीं आएगा, क्योंकि 50,000 साल बीत गए हैं। अल्लाह जल्ला वाला की बारगाह में आप खड़े हैं और इंतज़ार कर रहे हैं कि अल्लाह हिसाबो किताब शुरू करे, और अभी हिसाबो किताब का सिलसिला ही शुरू नहीं हो रहा, 50,000 साल बीत गए, 50,000 साल बीत गए। 50 साल कोई आपसे कहे कि यहाँ खड़े हो जाएं एक जगह पर, बल्कि 50 साल क्या, 50 महीने, 50 हफ्ते, 50 दिन, 50 डेज के लिए आपको कोई कहे कि यहाँ खड़े हो जाएं तो कितना बड़ा अजाब होगा। एक जगह 50,000 साल बीत गए, अल्लाह जल्ला वाला सवाल और जवाब का सिलसिला ही शुरू नहीं कर रहा, हिसाब और किताब का सिलसिला ही शुरू नहीं हो रहा। तो उस वक्त इंसान इस दुनिया को याद करेगा कि सिर्फ 2 मिनट थे। सूरह रूम में है, यौम तकूमु सा युक्सिमुल मुजरिमूना मा लबिसू गैरा सा, क़यामत के रोज मुजरिम कसमें खाएंगे कि हमने जिंदगी में फकत एक घड़ी गुजारी है, एक घड़ी सा, एक लम्हा हमने जिंदगी में दुनिया में गुजारा है। ये जिंदगी इतनी मुख्तसर है, इस कदर मुख्तसर है, आपको कोई इस जिंदगी में अगर ये ऑफर दे कि एक दिन तुम मेरी फर्माबरदारी करो, मेरे हर हर हुक्म पर अमल करो, मिसाल के तौर पर कोई कहे कि 5 वक्त की नमाज अदा करनी है, हराम नहीं कमाना, बदनिगाही नहीं करनी, जिना से बचना है, हर हराम से बचना है, हर गुनाह से बचना है, अल्लाह जल्ला वाला के अहकाम पर अमल करना है, एक दिन के लिए अमल करो, उसके बाद बाकी जितनी भी तुम्हारी जिंदगी है जो चाहोगे मिलेगा, जितनी दौलत चाहते हो, तुम बिल गेट्स बनना चाहते हो, दुनिया का मालदार तरीन शख्स बनना चाहते हो, तुम्हें मल्टी मिलियनेयर बना दिया जाएगा बाकी सारी जिंदगी में। सिर्फ एक दिन के लिए इन अहकाम पर अमल करो, इन ममनुआत से इज्तनाब करो, जो चाहोगे मिलेगा। जिस औरत से शादी करना चाहते हो तुम्हें इजाजत होगी, लेकिन वो कहे नहीं, मैं फिर भी रात की तन्हाई में इंटरनेट पर पोर्नोग्राफी देखूंगा, वो कहे ठीक है इस एक दिन के बाद जो कुछ चाहूंगा मिलेगा, लेकिन फिर भी मैं बदनिगाही का इर्तिकाब करूंगा। ठीक है तुम कहते हो कि मैं मल्टी मिलियनर या बिलियनर बना दिया जाऊंगा, लेकिन फिर भी मैं अपनी हिम्मत, अपनी काविश, अपनी जिद्दोजहद के जरिए मैं हराम कमाऊंगा, तो कितनी बड़ी बेवकूफ़ी है उस शख्स के लिए। उसे जब ये ऑफर दी जा रही है बस एक दिन ये काम करने हैं, बाकी फिर अय्याशी करो, जो कुछ चाहते हो तुम्हें मिलेगा, मौजे करो, जो चाहते हो तुम्हें मिलेगा, ये ऑफर दी जाए, किस कदर उस शख्स की स्टूपिडिटी है, बदबख्ती है कि वो फिर भी कहे कि नहीं मैं फिर भी नाफरमानी करूंगा। इनकी बात है, कयामत के रोज इंसान जब जिंदगी के मुतालिक सोचेगा, जब एक एक गुनाह को याद करेगा, फिर वो कहेगा सिर्फ 2 मिनट ही तो थे ना, सिर्फ 2 मिनट मैंने अपनी ख्वाहिशात पर काबू पाना था, सिर्फ 2 मिनट के लिए मैंने गुनाहों से बचना था। लेकिन नादान इंसान उन 2 मिनटों के लिए, ये जिंदगी पूरी जिंदगी की 60-70 ईयर्स की जो जिंदगी है, 80 साल है, 90 साल जितनी भी है, बस दुनिया की ख्वाहिशात से बचना था, नफ्स की ख्वाहिशात से बचना था, फिर क्या था, फिर जन्नत में जो चाहो वो तुझे मिलेगा, जो चाहो तुम्हें मिलेगा। लेकिन ये बात क़यामत के रोज समझ में आ जाएगी, आखिरत में तो सब समझ जाएंगे, जब मौत आती है तो सब समझ जाते हैं, लेकिन समझदार वो है जो मौत के आने से पहले समझ जाए। समझदार हकीकतन वही है, वहां तो सबको समझ आ जाएगी ना, उस वक्त तो हर बंदा समझ जाएगा इस वक्त की हकीकत क्या है, इस वक्त की अहमियत क्या है, इस वक्त की कीमत क्या है जो हम दुनिया के मामलात में बर्बाद कर रहे हैं। अब देखिए, एक तो अल असर की तफसीर यह है कि अल्लाह जल्ला वाला मुतलकन जमाने की कसम याद फरमा रहा है, और एक असर की नमाज की कसम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सही बुखारी शरीफ की हदीस है,
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसकी नमाज असर कजा हो गई गोया उसके तमाम माल और अहलो अयाल हलाक हो गए। और मुस्नद अहमद की हदीस से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसकी नमाज असर कजा हो गई उसके सारे आमाल बर्बाद हो गए, सारे आमाल बर्बाद हो गए। अल्लाह जल्ला वाला असर की कसम याद फरमा कर हमें नमाज की अहमियत का पैगाम दे रहा है। और एक वल असर का माना असर का वक्त है, वक्त असर है, क्योंकि ये मुख्तसर वक्त होता है। तो इसमें पैगाम है कि सूरज डूबने वाला है, यानी तुम्हारी जिंदगी का सूरज डूबने वाला है, जल्दी करो, बहुत कम वक्त है, शाम होने वाली है। लोई लोई कुड़िए भर ले पांडा जे तुद पांडा परना, शाम पे ही बिन शाम मोहम्मद घर जाते नहीं डरना। और ये पंजाबी में दीगर का लफ्ज भी इस्तेमाल होता है ना, दुश्मन मरे ते खुशी ना करिए, सजना भी मर जाना, दीगर ते दिन गया मोहम्मद ओड़क ने डूब जाना। तो ये जो असर का वक्त है अल्लाह जल्ला वाला इसकी कसम याद फरमा रहा है। वल असरी इन्नल इंसान लफी खुसर। अब मजीद आगे बढ़ते हैं, जब ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा क्लियर हो चुका कि मुकसम बिही मुकसम अलैह के लिए दलील होता है, सबूत होता है, तो एक तफसीर ये भी है जो आप सबकी महबूब तफसीर है, वो ये है कि महबूब तेरे जमाने की कसम, अल्लाह जल्ला वाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने की कसम याद फरमा रहा है। जिस जमाने में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद हुआ था, जिस रबीउल अव्वल के इस्तकबाल के लिए आज हम यहां पर आज की इस महफिल में जमा हैं, उस जमाने की कसम याद फरमा रहा है। महबूब तेरे जमाने की कसम, तेरे दौर की कसम, इन्नल इंसान लफी खुसर। अब कुछ लोगों को यह कसम और यह मफहूम रास नहीं आता। अभी हम आ रहे थे तो सफर पर एक अजीब किस्म की मखलूक हमारे दोस्तों को मिली, अजीब अजीब सवालात, अजीब अजीब एतराजात। तो हम कहते हैं जो हमारे ये जो जनरल पब्लिक के साथ महाफिल हमारी होती हैं उन कन्वेंशन में ज़ाहिर है हाल मुखातब को देखकर बात की जाती है, तो अगर हमसे कोई सवालात करेगा तो हम इल्मी जवाब देंगे। वो कहते हैं कि आपके जो स्टूडियोज़ में लेक्चर्स होते हैं वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में दलाइल में, लेकिन आप जब अवाम उन्नास के सामने बयान करते हैं तो वो बयान हमें समझ में नहीं आते, क्योंकि वो जज्बाती होते हैं, उनमें अशार होते हैं और उनमें फिर वाक़ियात होते हैं और फिर उनमें इमाम अहमद रज़ा की बातें ज़्यादा होती हैं और उसमें औलिया की बातें ज़्यादा होती हैं, लेकिन स्टूडियो में वो कुरान और सुन्नत के जो दलाइल, तो ये फ़र्क क्यों है? तो ज़ाहिर है कि हम अपने मुखातबीन का हाल देख कर बात करते हैं कि ये तो सारे मानने वाले बैठे हैं, लेकिन बड़ी अजीब बात है वो छोटी छोटी हमारी क्लिप्स जिसमें हम करामाते औलिया बयान कर रहे हैं, लेकिन जो उसूल पहले दे रहे हैं वो काट दिया जाता है, छोटी छोटी क्लिप डाल के फिर उन पर इतराज़ करते हैं। तो या तो हमारे साथ बैठे हैं गुफ्तगू करें, तो इसीलिए मैंने शुरू में ही चंद बातें बयान कर दी, क्योंकि मेरी गुफ्तगू पर फिर लोग अंगुश्ते तनकीद उठाते हैं और ज़बान तान दराज करते हुए मुख्तलिफ बातें करते हैं। तो हम हालांकि उसूल पहले बयान करते हैं कि अगर मैं मुराद बयान कर रहा हूँ कि ये एक कौल है और ये बता दिया कि अतनसीस ला यदुल वला तख़सीस, अब वो लोग जो सोशल मीडिया पर मशहूर हो गए हैं सिर्फ और सिर्फ इस बुनियाद पर कि उर्दू किताबों से उन्होंने दीन इस्लाम के उलूम पढ़े हैं, अरबी इबारत भी पढ़ना नहीं जानते, लेकिन हमारी नौजवान नस्ल का बयान ही उन्होंने बदल दिया है सिर्फ इसलिए क्योंकि वो उनके बयानात सुनते हैं। और वो लोग जो सुन्नी घरानों में पैदा हुए आप उलमा से दूर हैं, उलमा के करीब नहीं आते और इन लोगों की बातों से मुतासर हो जाते हैं, तो फिर कुछ ना कुछ हमें फिर ये बातें अवामी मजमू में भी फिर बयान करनी पड़ती हैं। तो ये उन लोगों के लिए भी होती हैं, हालांकि उन्हें समझ कब कुछ कुछ नहीं आता, बहुत कम, जब डायरेक्टली बात होती है पता चलता है कि ये दीन इस्लाम की मवादियात का भी इल्म इन्होंने नहीं पढ़ा, लेकिन ये चंद तफासीर जो है इनको पसंद नहीं है। तो फौरन एतराज़ करता है वो शख्स कि ये कैसे हुआ कि ज़माना महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम अल्लाह क्यों याद फरमाए, ये कैसे मुमकिन है? तो एक तो इसलिए क्योंकि इसके लिए हमारे पास और भी बहुत दलाइल हैं। अल्लाह जल्ला वाला कुरान करीम में हुजूर के जमान की भी कसम याद फरमाता है, मकान की भी कसम याद फरमाता है, ला उक्सिमु बिहादल बलद वा अंतहिलु बिहादल बलद, महबूब मुझे शहर मक्का की कसम है। शहर मक्का की कसम क्यों अल्लाह याद फरमा रहा है? क्यों? इसलिए कि वहाँ काबतुल्ला है, इसलिए कि वहाँ हतीम है, चाहे जमजम है, मिजाब रहमत है, मिना है, मुजदलिफा है, मैदान अरफात है, रुकन यमानी है, हजर असवद है, इसलिए कसम याद फरमा रहा है। फरमाया नहीं, वह अंत हिल बुलद, महबूब क्योंकि इस शहर मक्का को तेरी कदम बोसी की शहादत मिली है, तेरे कदमों को चूमा। तो अल्लाह हुजूर के ज़माने की कसम याद फरमा रहा है, तो जो जमान की
मकान की कसम याद फरमा रहा है, तो जो मकान की कसम याद फरमाएगा वो हुजूर के जमाने की कसम क्यों नहीं याद फरमाएगा? फरमाया लाम रुख, महबूब तेरी तमाम मुद्दत उम्र की कसम, तेरी तमाम जिंदगी की कसम, जिंदगी के एक एक लम्हे की कसम। और ये जो मुकसम भी होता है ना, जिसकी कसम खाई जाती है, इसका मुअज्जम और महबूब होना जरूरी है। अल मुकसम बिही ला यनबगी अन यकूना इल्ला बिस्मिन मुअज्जमिन फी ज़ातिही। मुकसम बिही वो होता है जो महबूब हो और मुअज्जम हो। अब कुछ नादानों ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में गुनाह भी किए हैं, खताएं भी की हैं, अलैहि बिल्ला हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलैहि बिल्ला खताएं की हैं, गुनाह किए, अल्लाह ने माफ़ कर दिए। तो मैं कहता हूँ जो रब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के हर हर लम्हे की कसम याद फरमा रहा है, हर हर लम्हे की कसम याद फरमा रहा है। और कसम के लिए ये जरूरी है कि मुकसम बेही महबूब भी हो, मुअज्जम भी हो, काबिल ताजीम हो, मोहब्बत के लायक हो। तुम कहते हो कि अल्लाह ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुनाहों को माफ फरमा दिया, तो ये बताओ कि जब अल्लाह कसम याद फरमा रहा है हुजूर की जिंदगी के हर हर लम्हे की, और कसम के लिए जरूरी ये है कि जिसकी कसम खाई जाए वो महबूब हो, उससे मोहब्बत हो, तो क्या तुम ये कहना चाह रहे हो कि अल्लाह को हुजूर के गुनाहों वाले लम्हों से मोहब्बत थी अलैहि बिल्ला? क्योंकि अगर गुनाह किए तो कब किए? उसी जिंदगी में किए ना। तो जब अल्लाह ने हुजूर की जिंदगी के एक एक लम्हे की कसम याद फरमा दी, और कायदा कसम का यह है, उसूल यह है कि मुकसम बिही का मुअज्जम होना जरूरी है, महबूब होना जरूरी है, तो चले थे हुजूर को गुनहगार साबित करने, खुद ब खुद अल्लाह जल्ला वाला के गुस्ताख बन गए, खुदा की गुस्ताखी कर दी। नीयत तो ये थी कि कहते वो ये साबित करना चाह रहे थे कि हुजूर से गुनाह हुए हैं, लेकिन अल्लाह जल्ला वाला ने ये निजाम ही ऐसा बनाया है कि जो मेरे महबूब की गुस्ताखी करेगा उसका तौहीद से कोई ताल्लुक नहीं, वो अल्लाह का गुस्ताख है। और देखिए अल्लाह जब कसम याद फरमा रहा है ना, और ये कसम लाम रुख में तो सराहत है ना, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के हर हर लम्हे की कसम, पूरी जिंदगी की कसम। इसी तरह सूरह दुहा में फरमाया वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा, मैं महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोशन चेहरे की कसम, और महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काली जुल्फों की कसम। और कसम क्यों याद फरमाई? गैर मुस्लिमों ने, कुफार ने कहा कि अल्लाह जल्ला वाला ने महबूब को छोड़ दिया है। वद्दा मुहम्मदन रब्बुहु वकला अलैहि वसल्लम बिल्ला, कि अल्लाह जल्ला वाला ने वही का सिलसिला कुछ वक्त के लिए रुका, तो जमील ने कहा, उस गुस्ताख औरत ने कहा कि तेरे शैतान ने तुझसे बातें करना छोड़ दिया है अलैहि वसल्लम बिल्ला। अबू जहल ने भी ऐसे जुमले इस्तेमाल किए, तो ये एतराज था उनका। ये किसका एतराज था? गैर मुस्लिमों का, कुफार का। तो अल्लाह जल्ला वाला ने उनके एतराज पर जवाब इरशाद फरमाया, जवाब दिया। यहां भी कसम है वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा कला। अच्छा देखें, ये जो कसम है ना, उसूल कसम ये है कि मुद्दई जो होता है, मुद्दई, मुद्दई कहते हैं क्लेमेंट को, प्लेंटिफ को, जो दावा करता है, तो जो मुद्दई होता है सबूत पेश करना उसकी जिम्मेदारी होती है कि जो दावा करे उस पर शहादत लाए। अगर वो शहादत ना ला सके तो जो मुद्दा अलई होता है, जो इनकार करता है, वो कसम खाता है। इन्नल बय्यिनत अलल मुद्दई वल यमीन अला मन अनकर, कि मुद्दई जो होता है वो क्या करता है? वो शहादत पेश करता है, गवाही देता है, सबूत पेश करता है। मुद्दई सबूत पेश करता है और मुद्दा अलई कसम खाता है। देखिए एक खूबसूरत वाकया, मदीना मुनव्वरा की गली में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक घोड़ा देखा। एक अराबी के पास था, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू इसे बेचता है? उसने कहा बेचता हूँ। कीमत तय हुई, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खरीद लिया। हुजूर ने इरशाद फरमाया कि मैं अभी कीमत देता हूँ, तू मेरे साथ आ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे चल रहा है, हुजूर अपने घर तशरीफ ले जा रहे हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ जल्दी जल्दी तेज़ चल रहे हैं, और हुजूर और उसके माबेन कुछ फासला है। कुछ और लोग आते हैं, वो अपनी ऑफर्स देना शुरू कर देते हैं कि ये हमें भेज दो। उसने कहा मैंने मुसलमानों के नबी को बेच दिया है। तो उन्होंने जब मज़ीद ऑफर्स दी तो वो लालच में आ गया,
पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूर से पुकारता है, वो कहता है कि हे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अभी मामला तय कर लो, वगरना ये मैं इन लोगों को बेच दूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तूने ये घोड़ा तो बेच दिया है, मैंने खरीद लिया है। उसने कहा नहीं, मैंने नहीं बेचा, हुजूर के सामने झूठ बोल रहा है। हुजूर ने इरशाद फरमाया कि मैंने बेचा है। उसने कहा नहीं, आपने नहीं बेचा। हुजूर ने फरमाया मैंने खरीदा है। उसने कहा कि नहीं, मैंने बेचा ही नहीं है। अब उसूल शरीयत क्या है, दीन का शरीयत उसूल क्या है? उसने कहा एक रिवायत की रोशनी में, पहली जो रिवायत है वो सुनन अबी दाऊद और सुनन नसाई की है, और दूसरी रिवायत में ये है कि उसने ये सवाल किया कि शरीयत मुतहरा में, तुम्हारी शरीयत में, तुम्हारे दीन में उसूल क्या है कि अगर कोई दावा करे और उसके पास कोई शाहिद ना हो, कोई गवाह ना हो, तो तुम्हारी शरीयत में उसूल क्या है? अब शरीयत का उसूल ये है कि मुद्दई पर जरूरी है कि वो गवाह पेश करे, शहादत पेश करे, और मुद्दा अलैह अगर इनकार कर रहा है तो वो कसम खाए। उसने कहा कि आप गवाह पेश करें, गवाह है आपके पास? तो जाहिर है उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई ऐसा सहाबी मौजूद नहीं था, कोई और बंदा ही मौजूद नहीं था। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई शहादत नहीं थी। उसने कहा ठीक है, फिर मैं कसम खाता हूँ। अब वो पहले से झूठ बोल रहा था, और झूठा बंदा उसके लिए कसम कोई इशू ही नहीं है, झूठे लोग कसमें खाते रहते हैं। हुजूर को भी इल्म था कि ये कसम खाएगा झूठा शख्स। हज़रत खुज़ैमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी रसूल, वो वहाँ आते हैं, उन्हें पता चलता है कि ये मामला चल रहा है, ये इख्तिलाफ़ है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उस अराबी के माबैन। हुज़ूर फरमा रहे हैं कि मैंने घोड़ा खरीदा है, तूने बेचा है? वो कहता है मैंने बेचा ही नहीं है। हज़रत खुज़ैमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं गवाही देता हूँ कि इसने बेचा है, हुज़ूर ने खरीदा है। अब जब हज़रत खुज़ैमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने गवाही दे दी, अब वो मजबूर हो गया, उसे फिर वो घोड़ा देना पड़ा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खुज़ैमा से पूछा है, खुज़ैमा तू तो मौके पर मौजूद ही नहीं था, गवाही के लिए मौके पर मौजूद होना ज़रूरी है, शहादत देने के लिए वहाँ पर मौजूद होना ज़रूरी है, तू यहाँ मौजूद ही नहीं था तो तू काहे की गवाही देता है? तो हज़रत खुज़ैमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज़ करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी बात पर यकीन करते हुए हमने गैब की खबरों की गवाही दे दी, हमने ना जन्नत देखी ना जहन्नुम देखी, बस आपकी बात पर यकीन कर लिया। आपने फरमाया जन्नत है तो हमने कहा है, आपने फरमाया जहन्नुम है तो हमने कहा है। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी बात पर यकीन करते हुए बिन देखे हमने अल्लाह के वजूद पर गवाही दे दी, ये घोड़े का सौदा क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत खुज़ैमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ये बात इतनी प्यारी लगी, इरशाद फरमाया ये ज़ुल शहादतैन है, यानी आज के बाद इस खुज़ैमा की एक गवाही दो मर्दों की गवाही के बराबर है, दो मर्दों की गवाही के बराबर है। अब ये क्या है? हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावा किया था, वो मुद्दा अलैह था। अब यहाँ भी एक दावा है, गैर मुस्लिमों ने दावा किया, उनका दावा क्या था? उनका दावा यह था कि अल्लाह ने अपने हबीब को छोड़ दिया, अल्लाह ने अपने हबीब को छोड़ दिया, अलयाज़ु बिल्ला, अल्लाह अपने हबीब से नाराज है, वही का सिलसिला रुक चुका है, मुनकते हो चुका है। यह किसका दावा था? गैर मुस्लिमों का। मुद्दई कौन थे? गैर मुस्लिम थे। और यहां पर हर चंद के अल्लाह पर कौन मुकदमा कर सकता है? यह मुमकिन नहीं है कि कोई अल्लाह की जात पर मुकदमा करे, मुद्दई गैर मुस्लिम है, लेकिन मुद्दा अलैह अल्लाह की जात है, अल्लाह जल्ला वाला पर कोई मुकदमा नहीं कर सकता। लेकिन अल्लाह ने अपने हबीब के प्यार में, अपने हबीब की मोहब्बत में, अपने हबीब से जो अल्लाह का प्यार है, उस प्यार के इजहार में गोया अल्लाह जल्ला वाला इरशाद फरमा रहा है, महबूब ये इन गैर मुस्लिमों का दावा है, ये मुद्दई हैं, इनके पास शहादत नहीं है, अगर हिम्मत है तो शहादत पेश करें, दिखाएं कौन है गवाह जो ये गवाही दे कि अल्लाह अपने हबीब से नाराज है, ये झूठ बोलते हैं, इनके पास गवाह कोई नहीं है, ये मुद्दई हैं लेकिन शहादत कोई नहीं है। लेकिन मेरे महबूब, तेरे उसूल के मुताबिक, तेरी शरीयत के मुताबिक, तेरे कानून के मुताबिक, तेरे प्यार में, तेरी मोहब्बत में, हर चंद के किसी में हिम्मत नहीं
नहीं कि अल्लाह पर मुकदमा करे, लेकिन कायनात में आज ये मुकदमा दायर हो चुका है। लोग कह रहे हैं अल्लाह नाराज है, मुद्दई वह है, मुद्दा नहीं मैं हूं, लेकिन वो शायद पेश नहीं कर सकते। अब तेरे प्यार में, तेरी मोहब्बत में मैं रब कसम याद फरमाता हूँ, वो दुहा वो लेली इजा सजा मा वद्दा का रब्बू का वो मा कला महबूब, तेरे चेहरे की कसम, तेरी काली जुल्फों की कसम, तेरा रब ना तुझसे नाराज है ना तुझे छोड़ा। वद्दुहा वल्लैलिज़ा सजा। अच्छा यहाँ एक और रब देखें। अब इन बुजुर्गों के नूरानी चेहरे देखकर मजीद निकात ज़हन में आ रहे हैं। मैंने क्या कहा था, मुकसम बही मुकसम अलै के लिए दलील हुआ करता है, सबूत हुआ करता है। जो मुकसम बही है ना, वो मुकसम अलै के लिए दलील होता है, सबूत होता है। यहाँ मुकसम बही क्या है, वद्दुहा वल्लैलिज़ा सजा, ये मुकसम बही है। महबूब तेरे चेहरे की कसम, तेरे रोशन चेहरे की कसम, तेरी काली जुल्फों की कसम, तेरे रोशन चेहरे की कसम, ये क्या है, मुकसम बही है। और मुकसम अलैह क्या है, तेरा रब तुझसे नाराज नहीं है, तेरे रब ने तुझे छोड़ा नहीं है। माना क्या हुआ, मुकसम बही मुकसम अलैह के लिए सबूत हुआ करता है। सबूत क्या, यानी महबूब तू अपने रोशन चेहरे को देख, काली जुल्फों को देख, जिसका चेहरा इतना खूबसूरत हो उसे कोई कैसे छोड़ सकता। जो इतना खूबसूरत होता है, जो ऐसा खूबसूरत हो भला दुनिया में कोई उसे छोड़ सकता है, कोई उससे बेजार हो सकता है, कोई उससे नाराज हो सकता है। महबूब जब तू इतना सोना है, तू इतना खूबसूरत है, मुकसम बही को देखो, मुकसम बही मुकसम आले के लिए सबूत होता है। महबूब अपने चेहरा दुहा को देख और काली जुल्फों को देख, जो इतना खूबसूरत है उसे ना कोई छोड़ सकता है ना नाराज हो सकता। इन्नल इंसान लफी खुसर, महबूब तेरे जमाने की कसम, वो जमाना जिसकी याद मनाने के लिए आज हम सब यहाँ हाजिर हैं, हाँ, जिसके इस्तकबाल के लिए, इस्तकबाल रबीउल अव्वल के लिए, ये वो जमाना है। वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, महबूब तेरे जमाने की कसम, ये दुनिया नुकसान में, सारी दुनिया खसारे में, नुकसान में, खसारे में। मुकसम बही मुकसम अलैह के लिए क्या होता है, सबूत, दलील, गवाही, शहादत। मुकसम अलैह क्या है, अलासर। मुकसम बही क्या है, अलासर, जमाने की कसम। तमाम इंसान नुकसान में है, खसारे में। अल्लाह जल्ला वाला जमाने की कसम याद फरमा रहा है। यहां भी मुकसम बही मुकसम अलैह के लिए दलील है। कैसे, आप अपने जमाने को देखो और हुजूर के जमाने को देखो। अल्लाह जल्ला वाला ने हर शेय को हुसन दिया है, हर चीज को हुसन दिया है, लेकिन ये याद रखना कामिल हुसन बाकी मखलूकात को नहीं अता हुआ। कामिल हुसन बाकी मखलूकात को अता नहीं हुआ। आप अल्लाह की किसी मखलूक को भी देख लें, आप फूलों को देख लें, फूलों को अल्लाह ने लताफत दी है, रंग दिया है, खुशबू दी है। फूल कहेंगे ना हमें नजाकत मिली, लताफत मिली, ताजगी मिली, हुसन मिला, रंग मिला, लेकिन हम रोशनी से महरूम हैं, फूलों को नूर नहीं मिला। किसी कमरे में फूल रख देना तो वो कमरा खुशबूदार हो जाएगा, लेकिन तारीख कमरे में फूल रखें तो वो रोशन नहीं होगा। तो गोया कि फूल भी एतराफ करेंगे कि हमें हुसन तो मिला लेकिन तमाम हुसन नहीं मिला, हर हुसन हमें नहीं मिला। फूल ये कहेंगे कि हम भी महरूम हैं, इस एतबार से हम भी खसारे वाले हैं, ये खसारा हम में भी है, ये नक्स हम में भी है कि हमें नूर नहीं मिला, रोशनी नहीं मिली, चांद को खुशबू नहीं मिली। हाँ चांद खुशबू से महरूम, इसी तरह बुलबुल को देखो, बुलबुल कहेगी कि मेरी आवाज़ सहरंगेज है, मेरी आवाज़ में जादू है, अल्लाह ने मुझे कुव्वत परवाज भी दी है लेकिन मेरे पंजे कमज़ोर हैं। हाँ उधर शेर कहेगा, कहेगा कि मेरे पंजों में बड़ी कुव्वत है, बड़ी ताकत है, बहुत बहादुर है, शेर बादशाह है जंगल का, सारे जानवर डरते हैं लेकिन मुझे कुव्वत परवाज नहीं मिली, मुझे खूबसूरत आवाज नहीं मिली। कोयल कहेगी कि मुझे कुव्वत परवाज भी मिली, खूबसूरत आवाज भी मिली, लेकिन रंग काला है,
रंग पहला रंग सिया है, यानी हर चीज को हुसन मिला, लेकिन जो एक हुसन एक को मिला वो दूसरे को नहीं मिला। अल्लाह जल्ला वाला इरशाद फरमा रहा है, अगर हुसन की हर अदा को किसी एक जात में जमा होता हुआ देखना चाहते हो, किसी एक शख्सियत में सारे हुसन को देखना चाहते हो, तो याद रखो इन्नल इंसान लफी खुसर, याद रखो तुम्हें अपने जमाने में ऐसा हसीन कोई नजर नहीं आएगा। तुम्हारे जमाने में तुम नक्स में हो, तुम खुसरान में हो, तुम खसारे वालों में हो। अगर देखना चाहते हो तो मेरे मुकसम बही को देखो, वल असरी इन्नल इंसान लफी खुसर। मैं महबूब के जमाने की कसम इसलिए याद फरमा रहा हूं कि तुम्हें अपने जमाने में ऐसा कोई हसीन नहीं मिलेगा जिसमें सारे हुसन जमा है। अगर सारे हुसन को मुझतमे किसी एक जात में देखना चाहते हो तो 1400 साल पहले मदीने की गलियों में देख लो, मोहम्मद अरबी में देख लो। मैंने अपने महबूब को सारे हुसन अता फरमाए, हर हुसन अता फरमा दिया। चेहरे की रोशनी देखें, चांद की रोशनी से मुकारना नहीं किया जा सकता, चांदनी शर्माती है आका का दामन देखकर, खुल्द ललचा जाएगी तैबा का गुलशन देखकर, और मुस्कुराए चांद उनकी एड़ियों को चूमकर, आ गिरे काली गदा जुल्फों का सावन देखकर। चांद उनके हुसन का मुकाबला नहीं कर सकता, और उनकी खुशबू, उनकी खुशबू कैसे है, कोई कोई फूल उनकी खुशबू का मुकाबला नहीं कर सकता, कोई फूल उनकी खुशबू का मुकाबला नहीं कर सकता। फूलों की खुशबू को देख लें, वो गुल हैं लबहाए नाजुक उनके, हजारों झड़ते हैं फूल जिनसे, गुलाब गुलशन में देखे बुलबुल, ये देख गुलशन गुलाब में, ये देख गुलशन गुलाब में। ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और फिर देखें आम इंसानों में, देखें किसी का चेहरा खूबसूरत है तो कद कामत में खूबसूरती नहीं है, आंखें खूबसूरत हैं तो लब खूबसूरत नहीं है, लब खूबसूरत हैं तो कानों में वो हुसन नहीं है, चेहरा खूबसूरत है तो सीना वो खूबसूरती नहीं रखता, अगर जिस्म का ऊपर वाला हिस्सा खूबसूरत है तो नीचे वाले हिस्से में वो खूबसूरती नहीं पाई जाती। लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को देखें, सर से पांव तक देखें। हज़रत मैमूना फरमाती हैं कि मैंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ऊंट पर सवार देखा तो मैं हुजूर के चेहरे को ना देख सकी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे का हुसन ऐसा था, कहा मैंने नजरें झुका ली, झुकी हुई नजरों से मैंने हुजूर के कदमों को देखा, उंगलियों को देखा, कहा हुजूर के पांव का हुसन ऐसा था कि आज तक हुजूर के कदमों का हुसन मेरी निगाहों से ओझल नहीं हुआ। मैं कहता हूं जिनके पांव का हुसन ऐसा है सारी जिंदगी निगाहों से ओझल नहीं होता, उनके चेहरे के हुसन का आलम क्या होगा, उनके चेहरे के हुसन का आलम क्या होगा। हजरत आयशा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों का हुसन बयान करती है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान कैसे खूबसूरत हैं, कहा जिस तरह रात के वक्त काले बादल छाए हुए ना, रात के वक्त काले बादल छाए हुए हूं और काले बादलों के पीछे सितारे चमक रहे हूं, सितारे चमक रहे हूं, तो कैसा खूबसूरत मंजर नजर आता है, काले बादलों के पीछे सितारों की चमक धमक देखकर इंसान की आंखें लुत्फ उठाती हैं। हजरत आयशा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चलते हुए अगर कोई पीछे से देखता तो काली जुल्फों को लटकते हुए देखता तो उन काली जुल्फों के पीछे कान यूं चमक रहे होते जैसे काले बादलों के पीछे सितारे चमक रहे। ये वो फूल है, हाँ फूल में हुसन होगा लेकिन ये वो हुसन है कि ये सर से पांव तक, सरताब कदम क्या है, गे सरताब कदम है तने सुल्ताने जमन फूल, लब फूल दहन फूल जकन फूल बदन फूल। अल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र ना कभी चाहे दुल्हन फूल, लब फूल दहन फूल जकन फूल बदन फूल। और क्या बात उस चमनिस्ताने करम की, क्या बात रजा उस चमनिस्ताने करम की, जहराए कली जिसमें हुसैन और हसन फूल, लब फूल दहन फूल जकन फूल बदन।
ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुसन है। हाँ, तो अल्लाह जल्ला वाला महबूब के ज़माने की कसम याद फरमा रहा है कि तुम्हारा ज़माना नुकसान में है, जिस दौर में तुम हो ना ये नुकसान में है। इसमें ऐब है कि इसमें हुसन कामल नज़र नहीं आता। मुझे महबूब के ज़माने की कसम, मदीना मुनवरा में हुसन मुस्तफ़ा में तुम्हें कामिल व मुकम्मल हुसन नज़र आएगा, और वही वो हुसन है जिसे देख कर अल्लाह याद आ जाता है, अल्लाह जल्ला वाला का कुर्ब मिलता है। क्योंकि देखिए अल्लाह जल्ला वाला की तलब, अब ये चंद सवाल मेरे जहन में जो कुछ नौजवानों ने किए हैं उन्हीं सवालों के जवाब, ताकि वो भी साथ आपको मिलते रहें, आपकी कलबी तसली व तशफ़ी हो जाए, और कुछ मोहब्बत की बातें साथ मिला के आपकी बरगाह में पेश कर रहा हूँ। देखें अल्लाह जल्ला वाला ने अपनी मोहब्बत हर इंसान के दिल में रखी है। गैर मुस्लिम भी अल्लाह जल्ला वाला को तलाश कर रहे हैं, इस तलाश में उन्हें ठोकरें खाई, गलतियाँ की, कोई बुतों के पुजारी बन गए, किसी ने चर्च बना लिया, किसी ने सिनेगॉग बना लिया, किसी ने मंदिर बना लिया, लेकिन ये तलाश तो है ना, हर एक के दिल में ये ख्वाहिश है कि वो अल्लाह को देखे, अल्लाह को कुर्ब हासिल करे। इस तलाश में, इस तलब में बड़े बड़ों ने ठोकरें खाई हैं, बड़ी बड़ी गलतियाँ की हैं, लेकिन ये तलब हर बंदे में मौजूद है। इसीलिए माजी में जब भी कोई नबी नबूवत का दावा करता तो उम्मती कहते कि हम अल्लाह को उस वक्त मानेंगे जब अल्लाह को देख लेंगे। हाँ, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा था ना, वह इसकुल तुम या मूसा लन नुमिन लक हत्ता नरा अल्लाह जहरतन, कि है मूसा उस वक्त तक हम उस रब को मानेंगे नहीं जब तक उसे देख नहीं लेते जैसे तूने देखा है। अगर अल्लाह है तो हमें दिखा। लेकिन आप देखें हदीस की तमाम किताबों का मुताला कर लें, अहले इल्म हज़रात यहाँ मौजूद हैं, मुझे नहीं पता शायद कोई ऐसी रिवायात हूँ, लेकिन क्या बात है कि आज दिन तक सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान में किसी एक सहाबी का कौल ऐसा आपको नहीं मिलेगा जब किसी सहाबी ने हुजूर को देखने के बाद ये कहा हो, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर अल्लाह है तो हमें दिखाओ। सारे कहते रहे नबी देखा है तो दिखा दें। मूसा अलैहि सलाम की कौम ने कहा भाई इसको तुम देखा है तो हमें भी दिखा दे, हम भी देखना चाहते हैं। लेकिन हुस्ने मुस्तफा को देखने के बाद आखिर क्या वजह है, किसी सहाबी ने कभी नहीं कहा या रसूल अल्लाह देखा है तो दिखाइए ना, हम भी देखना चाहते हैं। क्यों? वो इसलिए कि मन रानी फकद राल हक, जिसने हुजूर को देखा उसने रब के जलवों को देखा। देखिए देखिए देखिए, देखने की तलब हर एक को होती है। लोग कहते हैं हम उस वक्त तक मानेंगे नहीं जब तक देखेंगे नहीं, तो मैं कहता हूँ अहले इल्म कहते हैं गायत कुर्ब गायत खफा का सबब होती है। जो चीज़ जितनी करीब हो ना उतनी ही इंसान की निगाहों से ओझल होती चली जाती है। ये उंगली है ना, इसको मैं देख रहा हूँ, ये अब नज़र आ रही है, अब भी देख रहा हूँ नज़र आ रही है, अब भी देख रहा हूँ नज़र आ रही है, अब भी देख रहा हूँ नज़र आ रही है, अब देख रहा हूँ नज़र नहीं आ रही। क्या है कि जो चीज़ इंसान के जितने करीब होती है उतनी ही निगाहों से ओझल होती चली जाती है। देखिए, क्या आप में से कभी किसी ने अपनी आंखों को देखा है? क्या आप में से कभी किसी ने अपनी आंखों को देखा है? हाँ, नहीं देखा ना, कभी किसी ने अपनी आंखों को नहीं देखा, तो बगैर देखे आंखों के वजूद को कैसे मान लिया, कैसे मान लिया? भाई आपकी आंखें हैं, हाँ मैंने कहा हैं तो मान लिया। हजरत साहब आपने कभी अपनी आंखों को देखा? नहीं देखा। हाँ, बस उसकी बात आगे आ रही है, उसकी बात आगे आ रही है, उसकी बात फिर आगे करेंगे इंशाल्लाह। तो आपने अपनी आंखों को नहीं देखा, किसी के कहने पर यकीन कर लिया ना, वो बंदा हो या शीशा हो, किसी की कहने पर आपने यकीन कर लिया। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ, जिसने आपको कहा आपकी आंखें हैं और उसके कहने पर आपने यकीन कर लिया, पहले उससे पूछ लेते कि तूने मेरी आंखों को किन आंखों से देखा, तूने मेरी आंखों को किन आंखों से देखा? वो कहेगा उन्हीं आंखों से देखा जिन आंखों को उसने भी कभी नहीं देखा, उसने भी अपनी आंखों को कभी नहीं देखा, और अपनी उन आंखों से तेरी आंखों को देखने का दावेदार है। तूने मान लिया, तूने तस्लीम कर लिया, किसी की बात को यूं तस्लीम कर लिया, तो पता चला आंखें कभी किसी ने नहीं देखी। अब हजरत अल्लामा साहब की बुला ने फरमा दिया
मैंने देखा है। हजरत कहाँ देखा है? हजरत ने फरमाया आईने में देखा है। अब इंतहाई अदब के दायरे में रहकर हजरत की बारगाह में मैं इल्तिजा करता हूँ, हजरत आप ये फरमाएं कि आपने आईने में अपनी जिन आंखों को देखा था, किन आंखों से देखा था? हजरत फरमा रहे हैं इन आंखों से देखा था। अपनी दो आंखों की तरफ इशारा फरमा के हजरत ने फरमाया इन आंखों से देखा था। मैं हजरत की बारगाह में इल्तिजा कर रहा हूं, हजरत आप ये फरमाएं अगर इन आंखों से देखा था तो बताइए वो जो आईने में था वो क्या था? अगर ये आंखें यहां थी तो वहां क्या देखा था? और अगर ये आंखें आईने में चली गई थी तो फिर किन आंखों से देखा था? अगर आप फरमा रहे हैं इन आंखों को आईने में देखा था, अगर यही आंखें मेरे हजरत साहब ने आईने में देखी थी तो बताएं किन आंखों से देखी थी? अगर इन आंखों से देखी थी तो देखा क्या था? और अगर यही आंखें वहां चली गई थी तो फिर किन आंखों से देखी थी? पता चला हजरत साहब ने आईने में आंखें नहीं देखी, आंखों का अक्ष देखा, आंखों का पर्दा देखा, आंखों का रिफ्लेक्शन देखा। मैं कहता हूं मेरे नादान भाई तू कहता है देखूंगा तो मानूंगा, मैं कहता हूं वो आंखें जो तेरे जिस्म से करीब हैं, वो आंखें जो तेरे जिस्म से करीब हैं, उन्हें तू आईने के वसीले के बगैर नहीं देख सकता, तो वो रब जो तेरी जान से करीब है उसे आईना मुस्तफा के वसीले के बगैर कैसे देख सकता है? लबैक लबैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह को देखने के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले का एहतियाज है। हम तो ये है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर नक्श तलाश करने वाले। अब पूरे सफर में हमारे एक भाई थे, उनको इतना सरदर्द हो, कहते यार हम मान लेते हैं, ये लोग मानते क्यों नहीं? इतने दलाइल देते हैं हम, अकली दलाइल भी देते हैं, नकली दलाइल भी, उसूल कुरान से मनकूल इबारात हम पेश करते हैं और अहदीस सहीह से साबित करते हैं, तो ये लोग मानते क्यों नहीं, ये क्यों नहीं मानते? क्योंकि उन्हें ऐसे शयूख और ऐसे बुजुर्गों की बारगाह में शर्फ तलम्मुज़ हासिल करने की सआदत हासिल नहीं हुई, इसलिए वो महरूम है बुजुर्गों से। क्योंकि जब अहले इल्म और अहले तसव्वुफ़ के पास आप बैठोगे तो आपके दिल के बंद दरवाजे खुलेंगे, फिर सब कुछ नज़र आएगा। क्योंकि देखें देखने के लिए जब नजरें बदलती हैं ना, ये देखना पड़ता है कि देखने वाला कौन है, ये देखना पड़ता है कि देखने वाला कौन है। नजरें बदलेंगी तो नजारा बदल जाएगा। हाँ, और एक नजर मोहब्बत की होती है, एक नजर अदावत की होती है, एक नजर मोहब्बत की होती है, और मोहब्बत की नजर से जो मंजर आप देखते हैं वो मंजर मुख्तलिफ होता है, अदावत की नजर से देखते हैं तो मंजर मुख्तलिफ होता है। नजरें बदलेंगी तो नजारे बदल जाते हैं। अच्छा, इसी तरह पस्ती की नजर और है, बुलंदी की नजर और है, पस्ती की नजर और है, बुलंदी की नजर। देखिए किसी कुएं में कोई शख्स बैठा हो और आप उससे कहें, आप कुएं के ऊपर बैठे हैं, आप उससे कहें आसमान को देख, बता आसमान कितना बड़ा है, वो कहेगा आसमान मैं भी देख रहा हूं, मेरी भी दो नजरें हैं, दो आंखें हैं, तेरी भी दो आंखें हैं, आसमान तो इस कुएं के ढक्कन के बराबर है। वो कहेगा आसमान इस कुएं के ढक्कन के बराबर है। हाँ, आप कहेंगे नहीं आसमान कुएं के ढक्कन के बराबर नहीं है, आसमान तो बहुत बड़ा है, जिधर देखो आसमान ही आसमान नजर आ रहा है। जिसने आसमान को देखा नहीं ना, वो कुएं में है, कुएं से देख रहा है, ऊपर देख रहा है, वो कह रहा है नहीं नहीं मेरी भी दो आंखें, तेरी भी दो आंखें, तू भी उसी आसमान को देख रहा है, मैं भी उसी आसमान को देख रहा हूं। तो आप कहेंगे अकल के अंधे अकल के नाखून ले, तो ये देख तू देख कहां से रहा है, तू देख कहां से रहा है, तू कुएं के नीचे से देख रहा है। हाँ, तो जो पस्ती से किसी बुलंदी को देखे उसका नजारा और होता है, और जो बुलंदी से आसमान को देखे उसका नजारा और होता है। जो पस्ती में बैठ के आसमान को देख रहा है उस अकल के ढक्कन को आसमान भी कुएं के ढक्कन की तरह ही नजर आ रहा है, क्योंकि उसके अकल पर ढक्कन है, उसके अकल पर ढक्कन है, अकल पर पर्दे पड़ चुके हैं।
ये जुमला अभी जहन में आया है, उस अकल के अंधे को कहो कि तू चूंकि पस्ती में है, तुझे आसमान कुएं के ढक्कन की तरह नजर आ रहा है, जरा जरा बुलंदी पर आकर देख, तुझे हर तरफ आसमान ही आसमान नजर आएगा। मैं कहता हूं कि बदअकीदगी की पस्ती से जो आसमान को देखेगा उसे कुएं का ढक्कन नजर आएगा, और अकीदत की रिफत से जो आसमान को देखेगा उसे हर तरफ आसमान नजर आएगा। इसी तरह गुमराही और बदअकीदगी की पस्ती से जो शान मुस्तफा को देखने की कोशिश करेगा वो शान मुस्तफा को समझ नहीं पाएगा। और अगर अकीदत अदब और एहतराम और इश्क की बुलंदी और रिफत से जो आका के हुस्न को देखेगा उसे हर तरफ रहमतुल्लिल आलमीन के जलवे नजर आए, उसे हर तरफ कौनैन के वाली के जलवे नजर आए। नजरें बदलती हैं तो नजारे बदल जाते हैं। अब देखें जो देख नहीं सकते ना, वो इसलिए क्योंकि उनको वो निगाह मिली नहीं। हाँ, उनको वो नजर, आप देखें, आप एक आईना लें, चश्मा, आप चश्मा लें, स्याह चश्मा, इंतहाई डार्क ऐनक पहने, इंतहाई स्याह ऐनक पहनकर आप सूरज को देखें, आपको क्या ना? सूरज नूर है ना, सूरज नूर है। इंतहाई स्याह ऐनक पहनकर आप सूरज को देखेंगे, आपको सूरज की टिकिया तो नजर आएगी, नूर नजर नहीं आएगा। आपको सूरज का जिस्म तो नजर आएगा, सूरज की रोशनी नजर नहीं आएगी। बहुत डार्क, बहुत स्याह चश्मा पहन के सूरज को देखेंगे, सूरज का नूर नजर नहीं आएगा, उसका जिस्म नजर आएगा। पता चला ये काला रंग, ये स्याह रंग, ये भी अजीब होता है, ये नजारे को बदल दिया करता है। हा? ये जो बदअकीदगी का चश्मा पहनकर, जो गुमराही का सियाह चश्मा पहनकर नूरे मुस्तफा को देखता है, वो कहता है बशर है, बशर है, बशर है। हम कहते हैं बदअकीदगी के सियाह चश्मे को उतार के देख, तुझे नूरे मुस्तफा के जलवे नजर आएंगे। तो वो अपनी आंखों का इलाज करे। देखें ये जो उल्लू है ना, उल्लू, उसे नूर नजर नहीं आता, चमगादड़ को भी नूर नजर नहीं आता, रोशनी नजर नहीं आती। कुछ साइंटिफिक तहकीकात की रोशनी में कुछ कुछ नजर आ जाती है, कुछ कुछ कभी कभी नजर आ जाती है, लेकिन वो आंखें बंद कर लेते हैं दिन के वक्त। उल्लू जो है दिन के वक्त आंखें बंद कर लेते हैं, उनको ये रोशनी अच्छी नहीं लगती। हाँ, कुछ अगर कोई कहे ना कुछ कुछ नजर आता भी है, तो हम कहेंगे वो जो कहते हैं कि ठीक है, नूरे हिस्सी नहीं, हम नूरे हिदायत मानते हैं, बस हिदायत ही मानते हैं। हाँ, तो उल्लू को, चमगादड़ को, उसे रात के वक्त उसे तारीकी नजर आती है, उसे नूर नजर नहीं आता। तो जो कहे ना कि हमें नूर नजर नहीं आता, उसे कहो तुझे नजर आ भी नहीं सकता, तेरे लिए ना मुमकिन है। इस पर फकीर ने एक शेर लिखा था काफी अर्सा पहले कि एक नुक्ते ने कम जर्फ का अकीदा बदल दिया। एक नुक्ते ने, वो है ना, हम दुआ लिखते रहे, वो दगा पढ़ते रहे, एक नुक्ते ने महरम से मुजरम बना दिया। दुआ और दगा, दुआ की ऐन में नुक्ता नहीं है, दगा की ऐन में नुक्ता है, महरम में नुक्ता नहीं है, मुजरम में नुक्ता है। हम दुआ लिखते रहे, वो दगा पढ़ते रहे, एक नुक्ते ने महरम से मुजरम बना दिया। तो कुछ लोग कहते हैं ये हुजूर की तारीफ में गुलूव करते हैं, गुलूव गुलूव एग्जाजरेशन करते हैं, हुजूर की शान को बहुत बड़ा चढ़ा कर बयान करते हैं, अलयाज़ु बिल्लाह। तो मैंने कहा कि एक नुक्ते ने कम ज़र्फ का अकीदा बदल दिया, उस उल्लू ने गुलूव को गुलूव पढ़ लिया। वो एक नुक्ता अपनी तरफ से डाल दिया उसने, एक नुक्ता, एक उल्लू ने उलूव को गुलू पढ़ लिया, उल्लू ने उलूव को गुलू पढ़ लिया। असल मसला ये है, तो जो पस्ती से देखेगा उसका नज़ारा और होगा, जो बुलंदी से देखेगा उसका नज़ारा और होगा। अल्लाह जल्ला वाला हमें सही अकीदा अता फरमाए, सच्चा अकीदा अता फरमाए, अकायद में पुख्तगी अता फरमाए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा प्यार अता फरमाए, सच्ची मोहब्बत अता फरमाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम के गजरे निछावर करते रहा करें। हुजूर का अगर प्यार चाहिए तो अपनी ज़ुबानों को हर वक्त
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ने में मसरूफ रखे, इंशाल्लाह दिल की दुनिया आबाद होगी। कुछ लोगों ने कहा कि ये पढ़ने से क्या फ़ायदा होता है। अल्हम्दुलिल्लाह, हम तज़किया नफ्स के मराहिल तय करने की कोशिश करते हैं। हमारे बरतानिया में, अमेरिका में, दुनिया भर में जहाँ फहाशी और उरियानी आम है, अल्हम्दुलिल्लाह वो नौजवान जो कल पबों और क्लबों में थे, आज मस्जिदों की जीनत बने हुए हैं। क्रिश्चियंस, यहूदी, ईसाई जो गैर मुस्लिम घरानों में पैदा हुए थे, आज नमाज में जब सजदा करते हैं तो उनकी आंखों से अश्कों की बरसात जारी होती है। कैसी खुशी महसूस होती है हमें कि जो जिसका नाम पहले जैक्सन था, आज उसका नाम अहमद रज़ा है। आला हज़रत के नाम पर उनके नाम हैं, हमारे अकाबरीन के नाम पर। आज कोई सगे ख्वाजा है, कोई सगे बाबा है, कोई गौसे आज़म का अब्द कहलाता है, कोई ख्वाजा गरीब नवाज़ का अब्द कहलाता है। माँ बाप ने तो गैर मुस्लिमों वाले नाम रखे थे, लेकिन उन्हें ये मकाम मिला, तो ज़ाहिर है मेहनत हो रही है। वो तज़किया नफ्स के, दिल के गुनाहों के साथ दरवाज़े बंद करने पर मेहनत कर रहे हैं, और हमारे तहरीक गंदर खुदा के कारकुनान पूरी दुनिया में, यहाँ पाकिस्तान में हमारे अहिब्बा अल्हम्दुलिल्लाह इसमें मेहनत कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ ये भी ज़रूरी है कि सिर्फ इन बात लोगों की ये बात ना माने कि ये जो कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ एफर्ट है, ये जो कलाम है इसमें तासीर नहीं है। जो ये फ़लसफे में हम पढ़ते हैं ना कि चार शक्लें, एक शक्ल खारजी होती है, एक शक्ल ज़हनी होती है, एक शक्ल लफ्ज़ी होती है। शक्ल ज़हनी, शक्ल लफ्ज़ी, शक्ल किताबी। वो हज़रत अबू बकर शिबली अलैहि रहमा एक बयान फरमा रहे थे, उसमें अल्लाह जल्ला वाला के इसमें ज़ात की तासीर पर गुफ्तगू फरमा रहे थे कि इसमें ज़ात में बड़ी कुव्वत है, ये दिल की दुनिया बदल देता है। तो अबू अली सीना मजलिस में बैठा है, वो कहता है कि हमने अभी अल्लाह जल्ला वाला के वजूद को माना है, इसमें ज़ात अल्लाह की ज़ात जो है वो मौसर है, लेकिन अल्लाह के नाम में तासीर हम नहीं मानते। अल्लाह की ज़ात मौसर हकीकी है, तो लेकिन अल्लाह के नाम में कैसी तासीर पैदा होगी कि वो दिल की दुनिया बदल देगा। तो अबू बकर शिबली अलैहि रहमा ने इरशाद फरमाया, तू तो गधा है, अब गधों को कौन समझाए। बुज़ुर्गों का दावत और तबलीग का अंदाज़ भी जुदा होता है। फरमाया, तू तो गधा है, अब गधों को कौन समझाए। तो वो गुस्से में आ गया, मुझे गधा ही कह दिया, अपने दौर का फ़लसफ़ी अबू अली सीना जलाल में आ गया। आपने इतने बड़े बुज़ुर्ग हैं, आपने मुझे इतने भरे मजमे में गधा कह दिया। तो आपने फरमाया, मैं एक सबक सिखाना चाहता था। वो सबक क्या है? जिस तरह मैंने कहा कि फ़लसफ़ियों को एतराज़ किस बात पर होगा, चार शक्लें होती हैं। शक्ल खारजी है, शक्ल खारजी ये है कि वो चीज़ हकीकतन मुअस्सिर हो। शक्ल ज़हनी ये है, मिसाल के तौर पर हम आग कहते हैं, आग, ये आग की शक्ल ज़हनी है, आग की शक्ल हमारे जहन में है। तो फ़लसफ़ी कहेंगे कि आग का कहना आपके जहन को, दिमाग को नहीं जलाता, क्योंकि शक्ल ज़हनी मुअस्सिर नहीं होती। मैं आग कागज़ पर लिखता हूँ तो वो शक्ल किताबी उस कागज़ को जलाएगी नहीं। मैं आग का तलफ़ुज़ करता हूँ तो मेरी ज़ुबान जलेगी नहीं। शक्ल ख़ारजी ही मुअस्सिर होती है, हकीकी ख़ारजी शक्ल आग की वही जलाती है। तो अबू अली सीना ने कहा कि हम शक्ल ख़ारजी को ही मुअस्सिर मानते हैं। तो अबू बकर शिबली अलैहि रहमा ने इरशाद फरमाया, गधे को कौन समझाए। तो वो जलाल में आ गया, गुस्से में आ गया, चेहरा उसका सुर्ख हो गया। तो अबू बकर शिबली अलैहि रहमा ने फरमाया, मैं यही सबक सिखाना चाहता था। अगर मैंने गधे का नाम लिया, गधे के नाम में इतना असर था कि तेरे चेहरे का रंग बदल गया, तो अल्लाह के नाम में असर क्यों नहीं होगा। अगर गधे के नाम से तेरे चेहरे का रंग बदल जाएगा तो अल्लाह के नाम से तेरे दिल की दुनिया क्यों नहीं बदलेगी। कभी कभी ये ना सोचे, विर्द औराद की अपनी ताकत है, इन वज़ाइफ की अपनी कुव्वत है। ये औराद, वज़ाइफ, सलातो सलाम, दुरूद सलाम, ये पढ़ते रहा करें और कसरत से पढ़ते रहा करें। और मेरे दोस्तों, वक्त के हवाले से जो वल असर, वक्त में भी फ़र्क है। ऐसा होता है कि एक वक्त में दूसरे वक्त से ज़्यादा असर होता है, बरकत होती है। सबसे ज़्यादा बरकत वाला वक्त हमारे मशाइख चिश्त अहले बहिश्त फरमाते हैं, सुबह सादिक है, सुबह सादिक, इसमें सबसे ज़्यादा बरकत है। बेशुमार हदीस हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है, रोज़ी तलाश करते हो तो सुबह के वक्त तलाश करो। जो सुबह सोता रहता है उसकी रोज़ी रोक दी जाती है, जो सुबह जागता है रोज़ी तलाश करता है उसकी रोज़ी में बरकत होती है। हज़रत इब्राहिम बिन अधम का मुनाज़रा एक शख्स से हुआ जो बरकत का मुनकिर था। वो कहता था बरकत कोई चीज़ नहीं होती। तो हज़रत इब्राहिम बिन अधम रहमहुल्ला ने, आपने फरमाया, बता दुनिया में बकरियाँ ज़्यादा होती हैं या कुत्ते ज़्यादा होते हैं, बकरियाँ ज़्यादा हैं या कुत्ते ज़्यादा हैं। उसने कहा, बकरियाँ ज़्यादा नज़र आती हैं गलियों बाज़ारों में, बकरियाँ ज़्यादा नज़र आती हैं। तो आपने फरमाया, बता कि बकरियाँ ज़्यादा बच्चे जनती हैं या कुत्ते ज़्यादा बच्चे जनते हैं। उसने कहा कि कुत्ते। आपने फरमाया,
कुत्तों के बच्चे ज्यादा होते हैं, बकरियों के कम होते हैं, लेकिन फिर भी बकरियां ज्यादा होती हैं, क्यों? उसने कहा, क्यों? कहा, यही तो बरकत है, यही तो बरकत है। कहा, ये बरकत आई कहां से? तो हजरत इब्राहिम बिन अदहम ने फरमाया, रात के वक्त कुत्ते जागते रहते हैं, भौंकते रहते हैं, जब सुबह सादक का वक्त होता है सो जाते हैं, बकरियां रात के वक्त सोती हैं, जब नजूल बरकत का वक्त सुबह सादक का वक्त होता है वो बेदार होती हैं, सुबह सादक के वक्त बरकत वाली घड़ियों में बकरियां जागती हैं, अल्लाह ने उनमें बरकत पैदा फरमा दी, इसीलिए बकरियां ज्यादा होती हैं, कुत्ते कम होते। तो वक्तों में भी बरकत है। वल असर, अल्लाह जल्ला वाला ने उस वक्त की कसम याद फरमाई, हमारे शेख फरमाते हैं कि असर का वक्त है और सबसे बेहतर वक्त, वल असर, महबूब के जमाने का वक्त और सबसे बेहतर जमाना कौन सा है? महबूब का जमाना। और सबसे बेहतर वक्त कौन सा है? सुबह सादिक है, सुबह सादिक है। कहा, क्यों है? कहा, इसलिए क्योंकि ये मिलाद मुस्तफ़ा का वक्त है, अल्लाह ने अपने हबीब के मिलाद के वक्त में वो बरकत रखी है जो किसी और वक्त में नहीं रखी है। तो सुबह बेदार होकर अल्लाह अल्लाह और कौनैन के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम के गजरे निशावर किया करें। और ये सूरतुल असर, इसको हमारे उलमा ने पूरे कुरान का इंडेक्स कहा है। इमाम शाफी तो फरमाते हैं कि लो तदब्बर अन्नास हाजी सूरा लकफत अन्नास, कि अगर इस सूरत पर लोग तदब्बर करें, गौर करें, तो इंसानों की हिदायत के लिए एक सूरत काफ़ी है। और इमाम शाफी रहमतुल्लाहि तआला अलैह का एक दूसरा कौल है कि लम युनज़्ज़र मिनल कुरान सिवाहा, अगर अल्लाह जल्ला वाला ने इस सूरत के अलावा किसी सूरत को नाजिल न किया होता लकफत अन्नास, तो यही सूरत, एक सूरत इन तमाम इंसानियत की हिदायत के लिए काफ़ी होती, ये एक सूरत। और सहाबा किराम अलैहिम रिदवान, इमाम राज़ी ने फरमाया है कि जब एक दूसरे से मिलते और मिलकर जब जुदा होते तो ये सूरत पढ़ते, सूरतुल असर, एक सहाबी दूसरी सहाबी को सुनाता। तो जब भी अपनी महफिल हो तो महफिल में जब आप मुंतशिर हों तो मुंतशिर होने से पहले सूरतुल असर को एक मरतबा ज़रूर पढ़ लिया करें, सूरतुल असर को एक मरतबा। और सूरतुल असर के पढ़ने से इंसान की ज़िंदगी में बरकत पैदा होती है। ये एक सूरत है, इसमें मुफसरीन के नज़दीक तमाम कुरान का खुलासा है, तमाम कुरान का खुलासा है। और ये मोटिवेशनल सूरत भी है, ये आपको बेहतरीन बिजनेसमैन बनाएगी, बेहतरीन। यानी वल असर के तहत जो मेरे लेक्चर्स आप यूट्यूब पर या दीगर सोशल मीडिया के नेटवर्क्स पर आप देख सकते हैं कि वल असर के तहत हमने टाइम मैनेजमेंट पर कलाम किया है। इन्नल इंसान लफी खुसर, के फेलियर के जरिए इंसान कामयाबी कैसे हासिल करता है, फेलियर का अपोजिट मफहूम में मुखालफ क्या है? जितन जितन हर कोई खेडे तू हारन खेड़ फकीरा, जितन दा मुल कोडी पैंदा ते हारन दा मुल हीरा। हाँ, तो ये नाकामी इंसान को कामयाबी की मनाजिल कैसे तय कराती है? और फिर इल्लज़ीना आमनू, फिर सेल्फ डेवलपमेंट, इमाम मालिक अली रहमा इशाद फरमाते हैं अपनी ज़ात पर यकीन पैदा करना, अल्लाह की ज़ात पर यकीन करते हुए अपनी ज़ात पर यकीन पैदा करना, और लोगों के मनफी जुमलों से बचने का तरीका वो हम इसके तहत सिखाते हैं। इल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाते, फिर एक्शन प्लान क्या होना चाहिए, मेहनत कैसे होनी